रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई है ऑन द एलिजिबिलिटी, द एज क्राइटेरिया जो बार काउंसिल ने फिक्स किया था उसको लेके उसको अपहोल्ड किया गया है। अब वो क्या चीज अपहोल्ड करी गई है उसके बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, बिकॉज देर आर मेनी डाउट्स दैट आर फ्लोटिंग अमंग्स पीपल दैट द एज लिमिट क्राइटेरिया हैज बीन फिक्स्ड। नो, लेट अस डिस्कस what exactly is the case. Hi guys, I'm Ayushi and welcome to Law Digest. So what happened was that Bar Council of India had issued a notification. उन्होंने एक notification issue किया था कि clause 28 of legal education rules के under उन्होंने age prescribe कर दी थी कि if I want to study law for legal education, a maximum age was prescribed. Now that was prescribed as 20 to be for the general category. Obviously SC/ST category के लिए अलग से exemption था 22 का. Then this was for the 5-year course. And for the 3-year course, it was 30 years. तो इसी को लेके इसको challenge किया गया था, इस notification को, at various forums. And High Court, Supreme Court तक ये जा चुकी है notification. And जब ये cases सुने जा रहे थे, Supreme Court ने Bar Council को बोला था to reconsider the age criteria that they are fixing. That they want to fix, then उन्होंने revise कर दिया था, Bar Council had revised the criteria that अगर आपको 5-year करना है तो 22 years कर दिया था and अगर आपको 3-year करना है तो 45 years कर दिया गया था. Then a person, an aspirant जिसकी first rank आई थी in Andhra Pradesh, he filed a petition before the Competition Commission of India saying that Bar Council of India जो है वो अपनी dominant position का use कर रहा है and is engaging in monopolistic practices, unfair practices under section 4 of the Competition Commission Act. तो उन्होंने ये जो case file करा ये Competition Commission के आगे file करा, ना कि High Court या Supreme Court के आगे. Now the issue that came up before the Supreme Court was this, that whether BCI, Bar Council of India, is an enterprise under the Competition Commission Act. Enterprise kya hoga? Enterprise is something, any undertaking that is engaged in any commercial activity. अब बार काउंसिल ऑफ इंडिया क्या है? बार काउंसिल ऑफ इंडिया एक बॉडी है जो रूल्स बनाती है एजुकेशन को लेके, गवर्निंग द कंडक्ट ऑफ लीगल प्रोफेशनल्स, उनकी एजुकेशन को लेके और उनके स्टैंडर्ड्स जो आपको लीगल प्रोफेशन में स्टैंडर्ड्स फॉलो कर रहे हैं, जो प्रोसीजर्स हैं, वो सभी चीज़ें बार काउंसिल ऑफ इंडिया डिसाइड करती है. नाउ द कोर्ट सेड, सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया है वो ये कहता है कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया इज नॉट एन एंटरप्राइज अंडर CCI. CCI इज नॉट द करेक्ट फोरम जहां पर आप अपना ये रिलीफ ऑब्टेन कर सकते हैं. एंड ऑल्सो इट हैज बीन सेड दैट यू कैन ऑब्टेन योर रिलीफ, अप्रोप्रिएट रेमेडी आप अप्रोप्रिएट फोरम के सामने जाकर ले सकते हो, बट यहां पर CCI dismissed the matter saying that Bar Council of India is not an enterprise. So it is not that the matter has been decided ki Bar Council of India ka jo notification tha wo follow kiya hi jayega, just that Competition Commission of India mein unko enterprise nahi mana jayega, unhone koi dominant position ka misuse nahi kiya hai under the Competition Act. Ye jo hai ye basic observation thi. Case abhi bhi pending hai Supreme Court mein, bahut se batch petitions pending hai is matter ko leke ki legal education hai. Ab legal education ki koi age nahi hoti. Supreme Court ne jab लास्ट टाइम बार काउंसिल को बोला था टू रिकंसिडर द एज, द कोर्ट ऑल्सो सेड दैट देर इज नो, देर शुड बी नो बार टू लर्निंग, टू एजुकेशन देर शुड बी नो बार. एंड ये केस अभी भी पेंडिंग है एंड अभी भी इस पे जो डिस्कशन है वो चल रहा है. तो डोंट थिंक दैट जो जजमेंट आया है, बिकॉज बहुत सा कुछ ऐसे रूमर्स आ रहे हैं, फेक सर्कुलेशंस हो रहे हैं कि ये डिसाइड हो चुका है, बट प्लीज अंडरस्टैंड व्हाट द जजमेंट इज सेइंग. एंड ऑल्सो लेट मी हैव योर व्यूज, आई ऑल्सो फील दैट देर इज नो यू नो सेट बार की एक कोई एज आप सेट नहीं कर सकते टू लर्निंग. एनीबडी कैन लर्न एट एनी टाइम. देर आर सो मेनी पब्लिक ऑफिशियल्स जो रिटायर हो जाते हैं एंड यू नो दे स्टिल फील यंग एंड दे स्टिल फील दैट ड्राइव दैट अभी हमें बहुत कुछ करना है लाइफ में. तो उनके ऊपर ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन लगाना मेरे हिसाब से भी सही नहीं है कि उन्हें बोला जाए कि आप नहीं पढ़ सकते, स्पेशली व्हेन इट कम्स टू एजुकेशन. ये सब रिस्ट्रिक्शंस नहीं होने चाहिए, बिकॉज
लर्निंग इज फॉर एवरी वन एंड लर्निंग कैन हैपन एट एनी एज. वी कीप लाइफ इज अ लर्निंग प्रोसेस थ्रू आउट. सो एज रिस्ट्रिक्शन से आप कुछ नहीं कर सकते. तो ये है जजमेंट दैट आई वॉन्टेड टू क्लैरिफाई फॉर यू गाइज. वॉट आर योर व्यूज ऑन दिस जजमेंट और रादर देन द जजमेंट द होल कॉन्सेप्ट ऑफ पुटिंग अ बार एज टू द एज फॉर लीगल एजुकेशन. डू लेट मी नो इन द कॉमेंट बॉक्स बिलो. आईड लव टू रीड अबाउट इट. आईड लव टू सी कि आप लोग क्या सोचते हैं इस बारे में. एंड ऑल्सो अगर आप ऐसी और वीडियोज लीगल प्रोफेशन से लेके, चाहे आप एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो, चाहे आपको लीगल वर्ल्ड से कोई अपडेट चाहिए, उन सभी के लिए आप हमें फॉलो करते रहिए. यहाँ पर भी, इंस्टाग्राम पर भी, यहाँ पर आपको सब्सक्राइब करना होगा, इंस्टाग्राम पर फॉलो करना होगा, फर्दर बेल आइकॉन दबाएंगे तो उससे जो भी यहाँ पर इस चैनल पे कोई इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आती है, वीडियो आती है, उसकी नोटिफिकेशन आपके पास ऑटोमेटिकली पहुंच जाएगी. एंड अगर आपको कोई लीगल कंसल्टेशन चाहिए देन यू कैन रीच आउट टू मी थ्रू द सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स दैट आई एम अवेलेबल ऑन. लिंक्स ऑफ द सेम आर गिवन इन द डिस्क्रिप्शन ऑफ दिस वीडियो.